भुजगढ़ नदी दो शब्दों से मिलकर बनी है, भोज और गाढ़। क्योंकि यह भोज के वृक्ष के पास से निकलती है और गाढ़ को स्थानीय भाषा में नदी बोला जाता है, या यह कह सकते हैं कि नदी को स्थानीय भाषा में गाढ़ बोला जाता है। इसलिए भोज और गाढ़ दो शब्दों से मिलकर इस नदी का नाम पड़ा है भुजगढ़। नदी हिमालय की तलहटी से निकलकर बांसबगड़ के पास से बहती हुई आगे जाके रामगंगा में मिल जाती है। उत्तराखंड के खूबसूरत हिल स्टेशन मुनस्यारी की यात्रा।